امسح دموعك فالله غفور رحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه، فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا، وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا. آدریے پریے مترو اور ساتھیوں، آج کا وشے ہے لیکھا جوکھا اور ترازو. سمے کیول 5 سے 7 منٹ ہے. وشے بڑا لمبا ہے لیکن میں سنکھیپ میں چند مکھی باتوں کو آپ کے سامنے کہنا چاہتا ہوں. لیکھا جوکھا کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ پرلے کے دن اپنے سامنے سمست داسیوں کو، بندوں کو اکٹھا کرے گا، اور جو کچھ ان لوگوں نے کرم کیا ہے اللہ تعالیٰ اسے انہیں بتلائے گا، پھر ان کے کرم انوسار اللہ تعالیٰ انہیں پھل دے گا. اگر ان کے کرم اچھے ہیں تو ان کے کرموں کا پھل 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک دے گا، اور اگر ان کے کرم برے ہیں تو ان کو ان کے برائی انوسار اتنا ہی بدلہ دے گا. اللہ تعالیٰ میدان محشر میں جہاں سمست لوگوں کو اکترت کرے گا، اکٹھا کرے گا، ہر ایک کو اس کا کریکٹر سرٹیفکیٹ، اس کا کرم کا پتر اور تتھا رجسٹر، جس کو اعمال نامہ کہتے ہیں، جس کے اندر اس کا ہر پاپ، اس کی ہر اچھائی لکھی ہوئی ہوگی، ہر ایک کو اللہ ان کے ہاتھوں تھما دے گا. کچھ لوگ ایسے ہوں گے جن کو ان کے کرم کا رجسٹر، ان کا اعمال نامہ ان کے داہنے ہاتھ میں ملے گا. یہ وہ لوگ ہیں جو بڑے ہی اچھے تھے، جو بڑے ہی اچھے تھے، سعدا تھے، اور کچھ لوگوں کو ان کا کرم پتر، ان کے کرم کا رجسٹر پیچھے سے ان کے بائیں ہاتھ میں ملے گا. یہ پاپی لوگ ہوں گے، یہ بدبخت لوگ ہوں گے. اچھے لوگوں کو، بھلے لوگوں کو ان کا کرم پتر، ان کا کرم کا رجسٹر سامنے سے داہنے ہاتھ میں ملے گا، اور اچھا وہی ہو سکتا ہے، بھلا وہی ہو سکتا ہے جو اللہ تعالیٰ پر وشواس کر کے، اللہ کے ایک ہونے کا آستھا کر کے، اللہ کے آگیا انوسار اس کی ادھینی ہو کر، اس کے ہر آگیا پرتیک آدیش کے سامنے ونئے کرے، اپنے سر کو جھکا دے، اللہ کو ایک مانے، اکیشور وادی ہو تتھا اکیشور واد انوسار اس نے اللہ کے اس دیے ہوئے جیون میں جیون ویاتیت کیا ہو. پرنتو جس نے اللہ کو نکار دیا یا اللہ کے سنگ کسی کو بھاگیدار بنایا، اللہ کی ذات میں، اللہ کے کرتب میں، اللہ کی شکتی میں کسی کو بھاگیدار بنایا، کسی کو شریک بنایا، تو اس کداب اچھا نہیں ہو سکتا ہے، وہ سب سے بڑا پاپی ہوگا. میرے بھائیو، اللہ تعالیٰ نے سورہ انشقاق کی آیت نمبر 6 سے لے کر 12 تک
बतलाया है, हमें इसकी व्याख्या को पढ़ना चाहिए। अल्लाह ताला ने मनुष्यों से कहा, हे मनुष्यों, तुम लोग भाग दौड़ करके अपने रब से मिलने वाले हो, अतः जिसका कर्म पत्र, जिसके कर्म का रजिस्टर उसके दाहिने हाथ में मिल गया, उसका लेखा जोखा बड़ा ही आसान होगा। वो अपने संतान के ओर खुश होकर, प्रसन्न होकर लौटेगा। परंतु जिसका कर्म पत्र, जिसके कर्म का रजिस्टर उसके पीछे से उसके बाएं हाथ में मिलेगा, वो उस दिन बाएं हाथ में थामने के बाद वो हलाकत और बर्बादी और मौत को पुकारेगा और जहन्नम में जा गिरेगा। तो यह है लेखा जोखा। प्रिय मित्रों, अल्लाह ताला महापरले के दिन, कयामत के दिन बंदों के बीच लेखा जोखा के लिए अपने समस्त रचनाओं के बारे में लेखा जोखा करने के लिए अल्लाह ताला तराजू को गाड़ देगा। हर मनुष्य एक एक करके बारी बारी हिसाब के लिए आगे बढ़ेगा और अल्लाह ताला उनका लेखा जोखा करेगा। अल्लाह ताला उनसे उनके कर्मों के बारे में प्रश्न करेगा। जब लेखा जोखा पूरा हो जाएगा तो अल्लाह ताला कर्म को तौलने के लिए, बंदों के अमल को तौलने के लिए तराजू को गाड़ देगा, जो सत्य में तराजू है, जिसके दो पलड़े होंगे, एक पलड़े में उसकी अच्छाई होगी अतः दूसरे पलड़े में उसकी बुराई होगी। अल्लाह ताला ने सूरह अंबिया की आयत नंबर 47 के अंदर फरमाया, وَنَدَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ فَلَا تُظْلَمُ نَفْسٌ شَيْئًا। महापरले के दिन हम न्याय का तराजू गाड़ देंगे, अदल व इंसाफ का तराजू रख देंगे और उस दिन कदाब किसी पर किसी भी प्रकार अत्याचार और जुल्म नहीं होगा। और अल्लाह ताला ने हमें सिखाया, बतलाया, मैन कान मिथकाल हब्बत मिन खर्दल अतैना बिहा वकफा बिना हासिबीन, कि अगर कोई राई के दाने के बराबर भी कुछ किया होगा, हम उसको ला करके हाजिर कर देंगे और हिसाब किताब के लिए, लेखा जोखा के लिए हम काफ़ी हैं। इसी प्रकार अल्लाह ताला ने सूरह इसरा की आयत नंबर 36 के अंदर और सूरह कारिया की आयत नंबर 6 से लेकर के 11 तक अल्लाह ताला ने बतलाया है। मेरे भाइयों साथियों, उस दिन महापरले के दिन जब न्याय का तराजू गाड़ा जाएगा, हर बंदे से, हर दास से, चाहे वो मुसलमान हो या अवा मुस्लिम हो, चाहे वो सदाचारी हो या पापी हो, हर एक से लेखा जोखा होगा, जो कुछ उसने किया है, दिन के उजाले में, रात की तारीकी में, सबों के सामने, सबों से छिपकर, जो कुछ भी, जहां भी, जिस प्रकार भी, जैसा भी, जितना भी किया है, अल्लाह ताला हर एक के बारे में एक एक करके लेखा जोखा करेगा और हिसाब किताब करेगा। अल्लाह ताला उस दिन प्रश्न करेगा और पुकारेगा, कहेगा कि लाओ उन लोगों को जिनको तुम हमारा भागीदार मानते थे, जिनको तुम शरीक व साझीदार मानते थे। और अल्लाह ताला उस दिन कहेगा कि, प्रश्न करेगा कि ऐ लोगों, हमने तुम्हारे अंदर संदेशता भेजा था, अंत में अंतिम संदेशता आदरिये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को संदेशता बना करके भेजा था, जिनके ओर हमने इस्लाम धर्म को भेजा था या जिनके ऊपर इस्लाम धर्म की ईश्वरीय आती थी, वही आती थी, तुमने उन्हें उनको माना, उनका आज्ञा पालन किया या नहीं किया। प्रिय मित्रों, जो कुछ हमने दुनिया के अंदर किया है, सब कुछ के बारे में अल्लाह ताला पूछेगा। अल्लाह ताला अहदो पैमान के बारे में उस दिन पूछेगा। अल्लाह ताला उस दिन उन समस्त दया के बारे में भी पूछेगा, नेमतों के बारे में पूछेगा, जो नेमतें अल्लाह ताला ने हमारे ऊपर प्रदान किया है। प्रिय मित्रों और साथियों, एक हदीस हम सुने,
जो सुन्ने तिरमिदी की रिवायत है, अबू बरज़ा असलमी रज़ी अल्लाह तआला कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के संदेशता जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी भी दास का कदम, किसी भी बंदे का कदम महापरले के दिन आगे नहीं बढ़ पाएगा, हिल नहीं पाएगा, यहाँ तक कि उससे उसके आयु यानी उम्र के बारे में पूछ लिया जाए कि तूने अपनी उम्र को, अपने आयु को कहाँ गंवाया, कहाँ खोया। उससे उसके ज्ञान के बारे में, इल्म के बारे में पूछा जाएगा कि जितना ज्ञान था तुझे धर्म का, अपने ज्ञान अनुसार तूने अमल किया कि नहीं किया। दास से बंदे से उसके धन के बारे में, उसके माल के बारे में पूछा जाएगा कि कहाँ से कमाया और कहाँ खर्च किया, सही रूप से, उचित रूप से कमाया, हलाल तरीके से कमाया या हराम तरीके से कमाया, सही जगह पर, उचित स्थान पर खर्च किया या गैर मुनासिब जगह पर खर्च किया, हराम में खर्च किया। और हर दास से, हर बंदे से उसके शरीर के बारे में प्रश्न किया जाएगा, पूछा जाएगा कि इस शरीर की शक्ति को कहाँ पुराना कर दिया। प्रिय मित्रों और साथियों, महापरले के दिन जब लोगों का लेखा जोखा होगा तो लोग दो प्रकार के होंगे। एक तो वो होंगे जो विश्वसनीय हैं, जो मोमिन हैं, पक्के सच्चे मुसलमान हैं, उनका लेखा जोखा बहुत ही सरल होगा। खाली बस एक तरह से उनके ऊपर उनकी पेशी अल्लाह के सामने होगी और अल्लाह ताला अपनी दया को उनके सामने बयान करेगा और फिर अल्लाह ताला उन्हें क्षमा करके उन्हें माफ़ फरमा देगा। और दूसरे वो लोग होंगे जिन्होंने संसार के अंदर अल्लाह की हर शक्ति को देखा, अध्ययन किया, इसके पश्चात भी उन लोगों ने अल्लाह को नकार दिया, अल्लाह का इनकार कर दिया, अल्लाह की रचनाओं में से अपने बुद्धि द्वारा या परंपरा के द्वारा या अपने समाज के द्वारा किसी पेड़ को भगवान बना लिया, किसी पत्थर को भगवान बना लिया, किसी सदाचारी और मुत्तकी को भगवान बना लिया, लेकिन अल्लाह का अल्लाह को नकारा, अल्लाह का अवज्ञा किया, अल्लाह की नाफरमानी की, अल्लाह के साथ अल्लाह की रचनाओं को भागीदार किया। ऐसे लोगों का लेखा जोखा बहुत ही कठिन होगा, बहुत ही सख्त होगा। उनसे हर छोटे बड़ी, हर छोटी बड़ी चीज़ के बारे में पूछा जाएगा। अगर वो सच सच कर दिए, इकरार कर लिए, स्वीकार कर लिए जो कुछ उन्होंने किया है, तब भी नरक में डाला जाएगा। और अगर उन्होंने अपनी करनी को छिपाने के कारण, अपने करनी को छिपाने के कारण झूठ बोलने की कोशिश की तो उनके मुंह पे ताला लगा दिया जाएगा। अतः उनकी आँख बोलेगी, उनका कान बोलेगा, उनका सिर बोलेगा, उनके हाथ बोलेंगे, शरीर के हर अंग उसके विरुद्ध गवाही देंगे कि इसने ये किया है, और ज़बान पे ताला लगा दिया जाएगा। अल्लाह ताला ने सूरह यासीन की आयत नंबर 65 के अंदर बयान फरमाया, अल्यौमा नख्तिमु अला अफवाहिहिम व तुकल्लिमुना अयदीहिम व तशहदु अर्जुलुहुम बिमा कानू यक्सिबून। आज के दिन हम उनके मुंह पर ताले लगा देंगे, हमसे उनके हाथ बोलेंगे, उनके पैर बोलेंगे जो इन लोगों ने किया है। मेरे भाइयों साथियों, सारे लोगों का उस दिन लेखा जोखा होगा। अल्लाह ताला न्याय के तराजू को गाड़ देगा, उसके अंदर अच्छाइयाँ, लोगों के अच्छे कर्म और बुरे कर्म उसके अंदर तौला जाएगा। अगर अच्छे कर्मों का पलड़ा भारी हो गया, वो सफल हो गया, लेकिन अगर बुरे कर्मों का पल्ला भारी हो गया, वो नष्ट हो गया, वो नरक में डाल दिया जाएगा। अल्लाह ताला ने इसको कई प्रकार से शुभ कुरान के अंदर बयान किया है। यह एक प्रश्न मनुष्य के हृदय में आ सकता है
कि हमारा जो कर्म है उसका तो कोई शरीर नहीं, हम सच बोलते हैं सच का कोई शरीर नहीं, हम झूठ बोलते हैं झूठ का कोई शरीर नहीं, तब अल्लाह ताला न्याय का तराजू हमारे कर्मों को तौलने के लिए कैसे गाड़ेगा। प्रिय मित्रों एवं सज्जन साथियों, हमारा और आपका इस बात पर विश्वास होना चाहिए, विश्वास होना चाहिए, ऐसा विश्वास जिसमें किसी प्रकार की कोई शंका ना हो कि अल्लाह शक्तिमान है, अल्लाह शक्तिशाली है, अल्लाह प्रत्येक कर्म पर, प्रत्येक वस्तु पर, प्रत्येक चीज पर शक्ति रखता है। हो सकता है अल्लाह ताला हमारे कर्म को हमारे शरीर के संग ही तौले, हो सकता है अल्लाह ताला हमारे कर्मों का शरीर बना दे और उसे तौले। आज तो इसका समझना कोई कठिन नहीं, आज बहुत सारी ऐसी वस्तुओं को नाप लिया जाता है, ऐसी वस्तुओं को तौल कर वजन बता दिया जाता है जिसका कोई शरीर नहीं होता। बुखार का कोई शरीर है, थर्मामीटर के जरिए नाप के बता दिया जाता है इतना बुखार है। इसी प्रकार अन्य वस्तुएं भी हैं, तो अल्लाह शक्तिमान है, हर प्रत्येक चीज पर, प्रत्येक काम पर अल्लाह शक्ति रखता है। इन्नल्लाह अला कुल्ल शयइन कदीर, अल्लाह ताला हर चीज पर शक्तिशाली है, हर चीज पर शक्तिमान है और ताकत रखता है। अल्लाह हमारे कर्मों को अवश्य तौलेगा, इस पर हमारा विश्वास होना चाहिए। प्रिय मित्रों, यह है लेखा जोखा के बारे में संक्षेप में कुछ बातें। इससे हम आपसे ये आग्रह करते हैं, आपसे ये अनुवाद करते हैं, आपसे ये निवेदन करते हैं, मेरे प्रिय मित्रों आपसे निवेदन करते हैं कि हम लेखा जोखा के दिन पर विश्वास रखें, अपने कर्म को संवारें, हर प्रकार के पाप से क्षमा याचना करें, तौबा करें, अल्लाह के ओर पलटें, अल्लाह पर विश्वास करें, अल्लाह को एक माने। जो कुछ अल्लाह के साथ विशेष है उसकी तमाम विशेषताओं में अल्लाह को एक माने और अल्लाह के आज्ञा अनुसार उसकी अधीनी होकर के अपने सिर को हम झुका दें, विनय कर दें। प्रार्थना केवल अल्लाह ताला से करें, उपासना केवल अल्लाह ताला की करें, आशा केवल अल्लाह ताला से रखें, भय केवल अल्लाह ताला का रखें। और अल्लाह ताला ने जो शुभ कुरान मार्गदर्शन के रूप में उतारा है, जो अल्लाह का कथा है, अल्लाह का कलाम है, उसे पढ़ें, उस पर उसका अध्ययन करें और उस पर फिक्र और गौर करें और उसके अनुसार हम अपने कर्मों को संवारें। अल्लाह ताला से हम ये प्रार्थना करते हैं, हे हमारे दिल के मालिक, हे हमारे हृदय के सत्य मालिक, तू हमारे हृदय में अपना भय डाल दे, हमें अपने पापों से क्षमा याचना करने का अवसर दे और पापों को छोड़ने का अवसर दे, तौफीक दे और सत्य कर्म, शुभ कर्म, अच्छे काम करने की तौफीक दे। आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, वजज़ाकुमुल्लाहु अहसनल जज़ा।